जय भोले की, जय महादेव की। गुड मॉर्निंग। हम पहुंचे हैं मणिकर्ण में। मणिकर्ण में स्नान करने के लिए आए हैं। ओह माय गॉड, वेरी हॉट, बहुत गर्म है भाई। वीडियो बना दो। हाँ भाई तो यार व्लॉग में जा रहे हैं, व्लॉग बना रहे हैं। गैस देखिए, अब नहा धो के बिल्कुल फ्रेश होके बैठे हैं। थक गए नहा के। तो आपको दिखाते हैं गुरुद्वारा और यहाँ का कल्चर कैसा है। यह है गाइस गेस्ट हाउस। यहाँ पे हॉट स्प्रिंग है। तो अभी जस्ट हम अभी नहा के आए हैं वापस। तो गाइस देखिए होटल। ले चलते हैं। नहीं मैंने दिया, मैं तो शूट कर रहा था यहाँ पे वीडियो यार। तो ले चलते हैं आपको गुरुद्वारे की ओर। इसके बाद बताते हैं आपको, वहाँ के दृश्य दिखाते हैं कैसा है। देखिए मणिकर्ण मार्केट, ये साइड बहुत खूबसूरत नज़ारा है दोस्तों। देखिए यहाँ पे सारे विदेशी आइटम मिलती है। कुछ भी लेना हो, शॉपिंग करना हो, छोटी से छोटी चीज़, बड़ी से बड़ी चीज़, सब कुछ आपको मिलेगी। ये प्रसाद है। दर्शन कर लेते ना। पूरे राइस बनते हैं यहाँ पे। आप बनती हैं। देखिए गाइस, बहुत ही प्राचीन मंदिर है मणिकर्ण का। हॉट वाटर निकलता है यहाँ पे। दर्शन हो चुके हैं अब यहाँ। देखो गुरुद्वारा की हॉट गुफा, बहुत ही हीट है। तो देखिए गर्म पानी का कुंड गाइस, बहुत ही शानदार है। और ये लड़कियों का है, महिलाओं का। आगे आपको दिखाते हैं हॉट वाटर, जहाँ से पानी निकलता है। ये ऐतिहासिक गुरुद्वारा है। ये देखिए बैक साइड में कितना अच्छा, कितना खूबसूरत नज़ारा है सर गाइस। ये देखिए बेहतरीन प्राचीन काल का ऐतिहासिक गुरुद्वारा।
एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ। गाइस हम अब अपने गाड़ी की ओर जा रहे हैं। आपको दिखा दिया है मैंने गुरुद्वारा कैसा है। अभी गाड़ी में हैं। ये पार्किंग एरिया है गाइस, देखिए सैकड़ों गाड़ियाँ यहाँ आके लग जाती है। पार्किंग की फुल सुविधा है यहाँ पे, कोई टेंशन नहीं है। ये देखिए जिमनी हमारी खड़ी है। देखिए गाइस हम कसोल में आप पहुँचे हैं। देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है मॉर्निंग टाइम का, ब्यूटीफुल। और इस होटल में रुके थे हम।